हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू एंड वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल एम्पावर एजुकेशन। एंड स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व वन मार्क क्वेश्चंस एंड दिस इज फॉर 10th स्टैंडर्ड सीबीएसई। वी आर गोइंग टू सॉल्व ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस विच आर ऑफ वन मार्क। ओके, सो यू नो हाउ मेनी पार्ट्स आर देन योर क्वेश्चन पेपर, पार्ट ए पार्ट बी, एंड इन पार्ट ए देर इज अ सेक्शन वन एंड सेक्शन टू। सो टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व क्वेश्चंस फ्रॉम दिस सेक्शन वन। सो यू नो देर आर टोटल 16 क्वेश्चंस एंड ऑल्सो there are some questions are of option, and today we will solve only first 8 questions because it will take some time to solve total 16 questions. So first 8 questions we will solve in this session and remaining questions we will solve in the next session. Okay, so I hope all of you are ready for this session. So can we start to solve questions? Here I can see so many students are still joining. Okay, so one by one we will solve all those questions. First 8 questions we are going to solve in today's session. So see, what is the first question given here? If the root of the equation 4x square minus 2x plus p minus 4 equal to 0 be the reciprocal of other, then find the value of p. So yahan pe jo equation diya hai, quadratic equation, to hume kya karna hai? We have to find value of p, which is present in the equation. You can see here constant number is represented in the form of p minus 4. So let's start for the solution. So first of all, we have to consider two roots of this equation. हमें पता है कि जब भी कोई quadratic equation होता है तो उसके दो roots होते हैं. And according to the given condition, one root of the given quadratic equation is reciprocal of the other. So if you will consider first root equal to alpha, then second root will be equal to beta. So for that beta, we will consider 1 upon alpha. So I will write here. First, I will write the given quadratic equation. Equation is 4x square minus 2x plus p minus 4 equal to 0. So, I will give here number 1. So, first of all, we will compare the given quadratic equation with the standard form. You know what is the standard form of a quadratic equation? So I will write here. I think no need to compare with the standard form. Immediately we can consider, or yes, we will first compare. Comparing with the standard form. Standard form of a quadratic equation. X square, what is the standard form? All of you know what is the standard form. X square plus bx plus c equal to 0. And the given equation is in the same form. Constant number bhi left side pe hi diya hai unhone. So c is p minus 4. So we will get after comparing. So what we get? A is equal to 4, b equal to minus 2, and c equal to p minus 4. So for the given quadratic equation, according to given condition, we will consider two roots. So I will write, let alpha and beta be the roots of given quadratic equation. Therefore, by given condition, what is the given condition? One root is the reciprocal of the other. Therefore, by given condition, roots will be alpha and beta equal to 1 upon alpha. So, हमें एक और एक condition पता है कि when we will take product of these two roots, we have to take we know alpha into beta is c upon a and alpha plus beta is minus b upon a. So, here I will take product. We know, I will write here then, we know alpha into beta equal to c upon a, that is alpha into 1 upon alpha will be equal to. So, yahan pe jahan pe maine comparison likha hai, to wahan pe main deti hu number 2. So, from that we can choose value of c and value of a. So, I will write here p minus 4 upon 4. So, what this implies? Alpha alpha gets cancelled. On the left hand side, हमें बस मिल जाएगा 1. So 1 will be equal to p minus 4 upon 4. So therefore, हमें मिलता है p minus 4
equal to 4. This implies P equal to 4 plus 4. This implies P equal to 8. So P का जो value हमें find करना था, so उसका value हमें मिल गया है 8. So in this way we have solved this question. I hope all of you understood this question along with its answer very well. So can we go to the next question? Okay, so और question है, मतलब option भी दिया है उन्होंने यहाँ पे. So Vishal has joined this session. Vishal is saying hi teacher, good evening. Then Soumya has also joined. Okay Soumya. So good evening both of you. So और वाला जो question है, question 1 के लिए दिया है, वो भी हम solve करेंगे. Okay. So what is given, the length of our hand of a clock is 7 cm. Find the distance traveled by the tip of the our hand in a week. So हमें पता है कि जब हम clock को consider करते हैं, so जो our hand होता है, our hand, वो एक जब point होता है, तो उस point को दो बार cross करता है. Suppose we will take 12 o'clock. So 12 o'clock अगर हमने लिया, तो उस 12 number को जो our hand होता है, तो कितने बार cross करता है? 2 times. तो हमें क्या करना है? वो our hand जो है, वो कितना distance travel करता है in a week. So that we will find. So first of all, जो यहाँ पे our hand है, तो उस our hand का जो उन्होंने length दिया है, that is 7 cm, and we will consider the length of our hand, that is 7 cm, means the radius of the circle. So हमारा जो clock होता है, वो circular form में अगर हमने consider किया, तो that length of our hand will be 7 cm. So that we will consider. So I will write here, let R be the length of our hand, therefore R equal to 7 cm. Now we have to find the distance traveled by the tip of the our hand in a week. So सबसे पहले week का find करने से पहले हमें क्या करना है? First we have to find how much distance traveled by the our hand in a day. So day के लिए अगर हमें find out करना है, so how we will find? So हमें पता है कि जो distance हमें calculate करना है, that is nothing but a circumference. जब एक बार our hand पूरा circle complete करता है, so that distance is nothing but a circumference of that clock or circumference of the circle. So in this way, first we will find. So therefore the distance traveled by the tip of the our hand equal to 2πr. Okay, so pura circumference hoga, to utna distance hoga. Therefore distance equal to, hum kya kar sakte, 2 into, what is the radius given? 7. Pi ke liye value, we will substitute 22/7 into 7. So distance traveled by is in the centimeter, because radius jo diya hai, that is in the centimeter. So I will write, which is equal to 44 cm. Now I will write here, the our hand travels a distance 2 times from a point in a day or in a single day. Okay, so therefore distance traveled by the our hand in one day will be equal to 2 into 44. Okay, so here we will get it as 88 cm. Am I right? 88 cm. So now हमें क्या करना है? We have to find the distance traveled by the tip of the our hand in a week. So how many total days are there in a week? Total 7 days. So for 7 days into distance traveled by that our hand in one day. So we have to multiply this 88 to 7 to get the final answer. So I will rough some part to write
further next calculations. So how we will get that final answer? By multiplying 88 to number 7. So I will write in the next part. Therefore, distance traveled by the tip of the R hand in a week equal to 88 into 7. So you will get it as 616, that is 616 centimeter. This will be the distance traveled by the tip of the R hand in 1 week. So this is what the final answer. So in this way we also solved this question. Now we will go to the next question, that is question number 2. Okay, so what is given in the second question? So arithmetic progression hame diya gaya hai, and arithmetic progression se related jo koi properties hai wo agar hame pata hai acche se, then you can definitely solve this question. So see what is given. If p minus 1, p plus 3 and 3p minus 1 are in AP. So aapko sab properties pata hai, arithmetic progression kya hota hai, how to find the common distance between any two consecutive numbers, and how to find any term of that arithmetic progression if first few terms are given. So यहाँ पे हमें find क्या करना है, we have to find value of p. So first three numbers of an arithmetic progression are given, or it is an arithmetic progression. So we will find the value of p in the following way. See how we will find. So I will write here, given p minus 1, p plus 3, 3p minus 1 are in AP. What we have to find? Value of p. Okay, so I will write. So we know if A, B, C are three numbers which are in arithmetic progression, then 2 into B equal to A plus C for given arithmetic progression. So I will write here, if A, B, C are in AP, then 2B equal to A plus C. So therefore, for given arithmetic progression, what we can write? 2 into. So middle wala term jo hai, wo hai p plus 3, first wala hai p minus 1, and last wala hai 3p minus 1. So first wale term ko hum consider kar sakte hai yaha pe. Dekho, yaha pe isko consider kar sakte hai, a, dusre number ko b, and last ko c. So we can write here, 2 times p plus 3 equal to p minus 1 plus 3p minus 1. Okay, so what we will get in the next part? 2p plus 6 equal to p minus 1 plus 3p minus 1. So this implies 2p plus 6 equal to, so p plus p ka jo addition hai, p plus 3p ka addition kya ho jayega yahan pe? 4p minus 1, and minus 1 uska ho jayega minus 2. So what we will get in the next part? 4p ko agar humne shift kiya left side po, left side ko, and 6 ko shift kar diya humne right side ko. So we will get 2p minus 4p equal to minus 2 minus 6. So this implies minus 2p. Inka jo subtraction hai yahan pe kya ho gaya hume? 2p minus 4p ka minus 2p, and minus 2 minus 6 hume mil jata hai yahan pe minus 8. Dono side pe minus sign hai. So we can cancel that minus touch kar raha hai aise. To unke beech mein angle jo form ho raha hai, that is given 60 degree. And हमें find करना है height of the wall. So सबसे पहले हम यहाँ पे consider करेंगे. So I will draw a right angle triangle here. So wall जो है वो perpendicular है ground को. So ladder का जो लेंथ दिया है उन्होंने 15 मीटर. सो आई विल टेक दिस ट्रायंगल एज ए बी सी. ओके, सो ये ए बी जो है वो वॉल है विच इज परपेंडिकुलर टू द ग्राउंड. सो व्हाट आई विल राइट, लेट ए सी बी द लैडर, देयरफॉर ए सी इक्वल टू 15 मीटर दिया है उन्होंने. आई विल राइट इन द नेक्स्ट पार्ट, लेट ए बी द वॉल
विच इज़ परपेंडिकुलर टू दी ग्राउंड. ग्राउंड को जो है वॉल परपेंडिकुलर है. सो देयर फोर, एंड यहाँ पे एंगल भी दिया है 60 डिग्री. अल्सो जो लैडर है उसका वॉल के टॉप के साथ कितने डिग्री का एंगल फॉर्म हो रहा है, 60 डिग्री का. सो आई विल राइट अल्सो एंगल फॉर्म बिटवीन लैडर एंड टॉप ऑफ द वॉल इज 60 डिग्री. देयरफोर एंगल CAB इक्वल टू 60 डिग्री. नाउ अल्सो देयरफोर यहाँ पे अगर वॉल जो है वो ग्राउंड का परपेंडिकुलर है, सो हम लिख सकते हैं यहाँ पे देयरफोर एंगल ABC इक्वल टू 90 डिग्री. अब हमें क्या करना है, ये C एंगल है उसका मेजर जो हमें फाइंड करना है. सो व्हाट विल बी द मेजर ऑफ एंगल C? वी कैन फाइंड दैट मेजर बाय यूजिंग प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल. सो वी नो व्हाट इज द प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल रिगार्डिंग एंगल्स. सम ऑफ मेजर ऑफ ऑल एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज 180 डिग्री. सो विद द हेल्प ऑफ दैट वी कैन फाइंड एंगल C. सो हियर आई विल गेट देयरफोर ट्राइंगल ABC इज अ राइट एंगल्ड ट्राइंगल. राइट एंगल ट्राइंगल. सो देयरफोर इन ट्राइंगल ABC एंगल ACB इक्वल टू 180 डिग्री माइनस एंगल ABC प्लस एंगल CAB. सो ये दोनों जो एंगल है CAB एंड ABC, तो उनके मेजर्स का अगर हमने एडिशन कर दिया, वो सब्ट्रैक्ट कर दिया 180 डिग्री से, तो हमें ये वाला जो एंगल है यहाँ पे C वाला, ये वाला एंगल हमें मिल जाएगा. सो हियर आई विल मेंशन द रीजन बाय प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल. ओके, सो देयरफोर एंगल ACB इक्वल टू 180 डिग्री माइनस एंगल ABC का मेजर कितना है 90 डिग्री, प्लस एंगल CAB, व्हाट इज द मेजर ऑफ एंगल CAB 60 डिग्री. सो देयरफोर एंगल ACB विल बी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस 150 डिग्री, एंड दैट इज नथिंग बट 30 डिग्री. सो ये एंगल हमें मिल गया है अब 30 डिग्री. ओके, सो अगेन आई विल रफ सम पार्ट टू राइट नेक्स्ट स्टेप्स ऑफ आवर सॉल्यूशन. आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड अप टू दिस पार्ट. इफ देयर विल बी एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी. ओके, सो व्हाट वी विल राइट, सो हमें एंगल सी का जो मेजर है हमें मिल गया. सो नाउ वी नो ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज लाइक साइन थीटा, कॉस थीटा एंड टैन थीटा. सो कौन सा वाला रेशियो हमें यूज करना है, वी हैव टू यूज साइन थीटा बिकॉज वी हैव नोन द लेंथ ऑफ हाइपोटेनस. हाइपोटेनस इज AC. AC का लेंथ हमें पता है, एंड 30 डिग्री के अपोजिट साइड जो है AB, दैट इज वॉल. सो वॉल का लेंथ हमें अगर फाइंड करना है, सो वी विल यूज साइन थीटा. सो आई विल राइट हियर वी नो, और आई विल राइट हियर देयरफॉर कंसिडर साइन 30 डिग्री इक्वल टू AB अपॉन AC. सो साइन 30 डिग्री का वैल्यू क्या है, हाफ इक्वल टू AB का वैल्यू हमें फाइंड करना है. AC इज गिवन 15. सो आई विल मेंशन हियर रीजन, सिंस साइन 30 डिग्री इज हाफ एंड AC इक्वल टू 15 मीटर. ओके, सो देयरफॉर AB विल बी इक्वल टू, AB का वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, 15 अपॉन 2. सो वी विल गेट इट एज AB इक्वल टू, इफ यू विल डिवाइड बाय नंबर 2 टू 15, यू विल गेट इट एज 7.5 मीटर. अगर हाइपोटेनस का जो लेंथ है वो मीटर में दिया गया है, तो अपोजिट साइड जो है साइन 30 डिग्री का, मतलब साइन जो एंगल है 30 डिग्री, तो उसका अपोजिट साइन जो है उसका भी लेंथ जो है वो मीटर में ही आएगा. सो हमें मिल गया है AB, दैट इज हाइट ऑफ द वॉल विल बी 7.5 meters. So I will write here therefore height of the wall will be 7.5
meters. Okay, so in this way we also solved this question number 3. Now we will go to the next question. So I hope all of you understood this question very well. Okay, so now we will solve question number 4. So what is given? See, if alpha and beta are roots of the equation x square plus 5x plus 5 equal to 0, then the quadratic equation whose roots are alpha plus 1 and beta plus 1 is. So alpha and beta ये जो है वो roots है given quadratic equation के, और हमें equation एक find करना है कि जिसके roots होंगे alpha plus 1 and beta plus 1. So with the help of this alpha and beta, we will see how what will be the value of alpha plus beta and alpha into beta with the help of given quadratic equation, and then we will find value of alpha plus 1, beta plus 1, and we will go to the last step, that is we will find the quadratic equation whose roots are alpha plus 1 and beta plus 1. So let's start for the solution. Omi has also joined this session. Hello Omi. So I will write here given quadratic equation, or I will write given alpha and beta are roots of the equation x square plus 5x plus 5 equal to 0. Okay, so I will write here therefore. So we will compare this given quadratic equation with the standard form of quadratic equation. We will find values of a, b, c, and then we will go to the next step. So I will write here therefore, comparing equation 1 with the standard form, that is x square plus bx plus c equal to 0, we get. So what we will get? A equal to 1, b equal to, b equal to, I think yahan pe question galat ho gaya, just let me check, just wait, I think it is minus 5, no no, right right, it's 5 plus 5, yes, b equal to 5 and c equal to 5. Okay, so after the comparing, now we will find alpha plus beta and alpha into beta. आपको पता है alpha plus beta अगर roots है given quadratic equations के, तो हमें कैसे find करना है alpha into beta and alpha plus beta. So I will write therefore, we can, or therefore alpha plus beta equal to minus b upon a. आपको ये formula पता है, alpha plus beta is minus b upon a. So क्या होगा, minus b upon a means minus 5 upon a का वैल्यू है 1, सो हमें मिल गया है माइनस 5, दैट इज वैल्यू ऑफ अल्फा प्लस बीटा. सो आई विल गिव यू अ नंबर 2 बिकॉज दिस वैल्यूज वी विल यूज इन द नेक्स्ट पार्ट. नाउ अल्फा इनटू बीटा विल बी इक्वल टू सी अपॉन ए. सो सी का वैल्यू क्या है यहाँ पे, 5, 5 अपॉन 1, दैट इज 5. आई विल राइट हियर नंबर 2. ओके, सो वी नो इफ अल्फा एंड बीटा आर द रूट्स ऑफ गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, then with the help of these roots we can also write the form of quadratic equation, means जो दूसरा वाला form है जो alpha and beta का use करके हम लिख सकते हैं. So how we will write it as, if alpha and beta are the roots, then the quadratic equation becomes x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta equal to 0. ओके, अगर अल्फा एंड बीटा रूट्स है तो हमने इस फॉर्म में इक्वेशन लिख लिया. अगर अल्फा प्लस 1 एंड बीटा प्लस 1 आर द रूट्स ऑफ द इक्वेशन, देन हाउ वी विल अगेन कन्वर्ट दिस इक्वेशन. सो सी, नाउ आई विल राइट देयरफॉर फॉर अल्फा प्लस 1 एंड बीटा प्लस 1, I will write here star, the equation star becomes, so how we will write it as, so values हमें ध्यान में रखने कि alpha plus beta का value क्या है and alpha into beta का value क्या है. So now I will write so equation becomes x square minus, so यहाँ पे addition है alpha plus beta का, so पहला वाला root है हमारे alpha plus 1,
प्लस हमें करना है बीटा प्लस वन इंटू एक्स माइनस अल्फा इंटू बीटा मीन्स अल्फा प्लस वन इंटू बीटा प्लस वन इक्वल टू ज़ीरो. सो देयरफॉर वी विल राइट, हमें सॉल्व करने हैं ब्रैकेट्स. सो व्हाट वी विल गेट इन दिस ब्रैकेट, अल्फा प्लस वन बीटा प्लस वन हमें ऐड करने हैं. सो वी विल गेट अल्फा प्लस बीटा प्लस टू इंटू एक्स माइनस, ये वाला जो ब्रैकेट है दो ब्रैकेट से यहाँ पे हमें उनका प्रोडक्ट करना है. सो वी विल गेट अल्फा इंटू बीटा, आई विल पुट ब्रैकेट फॉर दोज नंबर्स, अल्फा इंटू बीटा प्लस अल्फा प्लस बीटा प्लस वन. सो इन दिस वे वी विल गेट द प्रोडक्ट ऑफ अल्फा प्लस वन इंटू बीटा प्लस वन. सो देयरफॉर एक्स स्क्वेयर माइनस, नाउ वी नो वैल्यू ऑफ अल्फा प्लस बीटा दैट इज माइनस फाइव विच वी हैव ऑलरेडी फाउंड. सो यहाँ पे मैंने नंबर टू दिया था एंड दिस विल बी नंबर थ्री. सो वहाँ पे हमें वैल्यू मिला था माइनस फाइव. सो आई विल राइट इट माइनस फाइव प्लस टू इंटू एक्स माइनस अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू हमारे पास है फाइव प्लस अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू अगेन माइनस फाइव देन प्लस वन इक्वल टू ज़ीरो. ओके सो देयरफॉर एक्स स्क्वेयर, यहाँ पे हम नंबर्स लिख सकते हैं फ्रॉम टू एंड थ्री. ओके सो नेक्स्ट स्टेप आई विल राइट हियर इन द राइट साइड. ओके सो हाउ वी विल फाइंड, सो देयरफॉर एक्स स्क्वेयर, नाउ वी हैव टू सॉल्व दिस ब्रैकेट्स. सो आफ्टर सॉल्विंग दिस ब्रैकेट्स, इन द ब्रैकेट फर्स्ट ब्रैकेट वी विल गेट माइनस फाइव प्लस टू दैट इज माइनस थ्री. सो माइनस थ्री एक्स माइनस, यहाँ पे है सॉरी यहाँ पे प्लस है, सॉरी यहाँ पे है प्लस बिकॉज हमारा इक्वेशन था एक्स स्क्वेयर माइनस अल्फा प्लस बीटा एक्स प्लस अल्फा इंटू बीटा. सो यहाँ पे हमें मिल गया है आंसर जो है दूसरे वाले ब्रैकेट का. सो प्लस फाइव माइनस फाइव जो है वो कैंसिल हो जाएगा, रह जाएगा प्लस वन. सो प्लस वन इक्वल टू जीरो. सो व्हाट इज द फाइनल आंसर, एक्स स्क्वेयर माइनस ऑफ माइनस हो जाएगा प्लस, सो प्लस थ्री एक्स प्लस वन इक्वल टू ज़ीरो. सो ये वाला जो इक्वेशन है उसके रूट्स क्या होंगे, अल्फा प्लस वन एंड बीटा प्लस वन. सो फ्रॉम गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन एंड इफ अल्फा एंड बीटा आर द रूट्स विच वॉज द गिवन कंडीशन एंड वी हैव फाउंड द क्वाड्रेटिक इक्वेशन हुज रूट्स आर अल्फा प्लस वन एंड बीटा प्लस वन. सो अगेन इन द फाइनल स्टेप आई विल राइट द आंसर, द क्वाड्रेटिक इक्वेशन whose roots are alpha plus 1 and beta plus 1 is x square plus 3x plus 1 equal to 0. So this is the final answer. Now we will go to the next question. I hope all of you understood this question very well. Okay, so now question number 4 ko ek aur question hai. So usko bhi hum solve karenge. So see what is given. The radius of a wire is decreased to 1/3. मतलब जो पूरा वायर है तो उसको क्या किया है, 1/3 तक डिक्रीज किया है. मतलब अगर आपने एक वायर के थ्री पार्ट्स कर दिए, थ्री इक्वल पार्ट्स, तो उसमें से एक जो पार्ट होगा वो हो जाएगा 1/3 पार्ट. ओके मीन्स वन पार्ट आउट ऑफ थ्री पार्ट्स. सो इफ वॉल्यूम रिमेन्स द सेम देन लेंथ विल बी, अगर रेडियस कम कर दिया है एंड वॉल्यूम अगर सेम रह रहा है दोनों वायर्स का, तो ऑब्वियसली कोई तो चेंज उसमें किया गया है. सो रेडियस कम किया है तो हाइट शायद उन्होंने बढ़ाया होगा. सो हमें देखना है कि हाइट जो है मतलब लेंथ जो है वायर का वो कितना बड़ा है. सो दैट वी विल फाइंड इन दिस सॉल्यूशन. ओके सो लेट्स स्टार्ट फॉर द सॉल्यूशन. सो आई विल इनिशियली टेक, और आपको पता है जो वायर है इट इज़ नथिंग बट द सिलेंडर. वायर का अगर आपने फॉर्म देखा तो वो क्या होता है, उसका टाइप जो है वो सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है. सो आई विल राइट हियर, वी नो wire is in the cylindrical form okay so I will take the original radius and original height of the wire that is r and h so I will write here let the original radius of the wire equal to r and the original height means length
original height of the wire equal to h. So I will take here just h and r. Okay, so जो radius है उसको क्या किया है, decrease किया है, और उसका कितना लिया है, 1/3. So I will write there 4 according to given condition. Let the new radius of the wire equal to r upon 3. Okay, and also I will write let the new height or new length, you can consider new height equal to capital H. Okay, so from given condition volume remains the same. So I will write from given condition remains the same, after decreasing the radius to 1/3, therefore pi r square h equal to pi r upon 3 bracket square h. So, हमें पता है कि सिलेंडर का जो वॉल्यूम है हम कैसे फाइंड करते हैं, पाई आर स्क्वायर एच इस फॉर्मूले से. सो पहले वाले कंडीशन से और ओरिजिनल जो लेंथ था एंड रेडियस था, तो उसके लिए हम लिख सकते हैं पाई आर स्क्वायर एच, और न्यूली फॉर्म वो जो रेडियस है उसका वैल्यू है आर अपॉन थ्री, एंड हाइट जो है वो हमने कैपिटल एच लिया है. सो वॉल्यूम रिमेन्स द सेम, तो उसके लिए बस ये वाला नंबर जो है आर एंड एच वो चेंज हो गया. सो नाउ वी हैव टू फाइंड व्हाट इज द चेंज इन द लेंथ ऑफ द wire. So that we will find here with the help of this last equation, जहाँ पे हमने volume के formula का use किया है. So that we will use and find. So therefore what we will get in the next step, देखो pi है दोनों side पे, वो cancel हो जाएगा. यहाँ पे r square है, so हम solve करेंगे. So therefore we will get r square h equal to r square upon 9h. So ये जो bracket है, तो उसका क्या है कि हमने square किया. सो हमें मिल गया, देखो आर स्क्वायर अगेन गेट्स कैंसिल. सो ये जो 9 है वो शिफ्ट हो जाएगा लेफ्ट साइड पे. सो हमें मिल जाएगा 9h इक्वल टू कैपिटल H. मीन्स ओरिजिनल हाइट को अगर हमने 9 टाइम्स बढ़ा दिया, तो हमें ये जो न्यू हाइट है वो मिल जाएगा कैपिटल H. सो अगर वॉल्यूम सेम हमें रखना है तो, और रेडियस अगर हमने 1/3 किया है, तो उसके लेंथ को जो है हमें बढ़ाना है 9 टाइम्स द ओरिजिनल लेंथ. सो द लेंथ विल बी, सो आई विल राइट फाइनल आंसर. सो length of the wire will become 9 times the original length. Okay, so in this way we also solved this fourth question, जो option वाला था, means और दिया था उसके लिए. सो वो भी हमने सॉल्व किया है. नाउ वी विल गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के डू द इक्वेशंस 3x माइनस वाई प्लस 8 इक्वल टू 0 एंड 6x माइनस के वाई इक्वल टू माइनस 16 हैव नो सोल्यूशन. तो नो सोल्यूशन का कंडीशन क्या है, जब सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस हमारे पास है एंड इफ दोज इक्वेशंस हैव नो सोल्यूशंस, मीन्स आइदर दे आर पैरेलल, और उसके लिए नो सोल्यूशन है मतलब उनके लिए कोई भी कॉमन पॉइंट हमें मिल नहीं रहा. सो हमें पता है कि कंडीशन a1 upon b2 नॉट इक्वल टू c1 upon c2, इस कंडीशन का यूज करके हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे एंड वी विल फाइंड वैल्यू ऑफ k. सो आई विल राइट हियर गिवन इक्वेशंस आर 3x माइनस y प्लस 8 इक्वल टू 0 एंड 6x माइनस के वाई. ये जो माइनस 16 है उसको मैं लेफ्ट साइड पे लेती हूँ, सो उसका हो जाएगा प्लस 16. सो प्लस 16 इक्वल टू 0. सो आई विल राइट हियर नंबर 1 टू बोथ द इक्वेशंस. ओके,
So we have to find value of k. Before that, we have to compare the given linear equations with the standard form of linear equations. What is the standard form of linear equations? Ax plus bx plus ax plus by plus c equal to 0. So after comparing those given equations with the standard form, we will get value of a, b, c. So yahan pe main likhungi comparing given equations with the standard form, we get, or with the standard form mein likhti hu yahan pe x plus by plus c equal to 0, we get. So यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन के जो कॉन्स्टेंट्स है, मतलब जो कोई कोएफिशिएंट्स है वेरिएबल्स के, उसके लिए मैं कंसिडर करूंगी ए वन बी वन, कॉन्स्टेंट के लिए मैं कंसिडर करूंगी सी वन, एंड नेक्स्ट वाला जो इक्वेशन है तो उसके कोएफिशिएंट्स जो है उसके लिए मैं कंसिडर करूंगी ए टू बी टू, एंड कॉन्स्टेंट के लिए मैं कंसिडर करूंगी सी टू. सो वी गेट ए वन इक्वल टू थ्री, बी वन इक्वल टू माइनस वन, सी वन इक्वल टू एट. And after comparing the given standard equation with the second equation, we will get a2 equal to 6, b2 equal to minus k, and c2 equal to 16. Okay, so now we know Ranjana has also joined this session. She is saying hi, good evening. Good evening, Ranjana. So we know system of linear equations, system of linear equations has no solution only if, what is the condition, a1 upon a2 equal to b1 upon b2 नॉट इक्वल टू सी वन अपॉन सी टू. बस ये पार्ट हमें यूज करना है, ए वन अपॉन ए टू बी वन अपॉन बी टू का. सो विद द हेल्प ऑफ दिस पार्ट वी कैन गेट द वैल्यू ऑफ के. सो देयर फोर वी गेट ए वन का वैल्यू है थ्री, ए टू का वैल्यू है सिक्स इक्वल टू बी वन का वैल्यू है माइनस वन, बी टू का वैल्यू है माइनस के. सो दिस इम्प्लाइज यहाँ पे राइट साइड पे जो दोनों टर्म्स है माइनस वन अपॉन माइनस के, सो माइनस कैंसिल हो जाएगा. सो वी विल गेट थ्री अपॉन सिक्स इक्वल टू वन अपॉन के. सो व्हाट वी विल गेट इन द नेक्स्ट स्टेप, दिस इंप्लाइज के इक्वल टू सिक्स अपॉन थ्री, एंड दिस इंप्लाइज के इक्वल टू टू. सो के का वैल्यू जो है हमें मिल गया है टू. सो इफ द सिस्टम हैज नो सोल्यूशन, सो फॉर दिस गिवन टू इक्वेशंस वैल्यू ऑफ के इज टू. ओके, सो इन दिस वे वी हैव सॉल्व आंसर. Value of k is 2. Okay, so fifth question हमने solve किया है. Now we will go to the next question, that is question number 6, again related to arithmetic progression. So हमें यहाँ पे क्या find करना है, let us see. So determine the fourth term from the end of an AP minus 11, minus 8, minus 5 up to 49. So first three terms of the arithmetic progression are given and last term is given. And with the help of these numbers or with the help of these terms, we have to find the fourth term from the end. So fourth term from the end मतलब क्या है, जो last term present है उसका जो position है, मतलब उसका जो number है, कौन से number पे वो term आ रहा है, वो हमें find out करना होगा. Then only we can find the fourth term from the end. Okay? So with the help of given numbers, given terms of the arithmetic progression, we will find distance. We will find जो 49 term है उसका position क्या है, that we will find, and then we will find the fourth term from the end of an AP. Okay, so I will write given arithmetic progression is minus 11, minus 8, minus 5 up to 49. So that is, therefore a1 means a, a1 equal to a equal to minus 11, then a2 equal to minus 8, then a3 is minus 5, and an मतलब लास्ट का जो टर्म है उसका नंबर पता नहीं है हमें, मतलब कौन से पोजिशन पे है वो हमें पता नहीं है, वो टर्म हमें पता है बस उसका पोजिशन नहीं पता है. सो एन विल बी इक्वल टू 49. ओके, सो विद द हेल्प ऑफ दिस लास्ट टर्म एंड गिवन फ्यू टर्म्स, मतलब फर्स्ट जो फ्यू टर्म्स है 1 2 3 a1 a2 a3, उसका हेल्प लेके हम क्या करेंगे,
फाइनल आंसर फाइंड करेंगे. लेकिन सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना है, डिस्टेंस डी का वैल्यू फाइंड करना है. देयरफॉर डी विल बी इक्वल टू ए टू माइनस ए वन, दैट इज इक्वल टू माइनस एट माइनस माइनस इलेवन. तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे थ्री, और इट इज़ ऑलरेडी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन. तो डी का नेक्स्ट अगेन जो कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स है ए थ्री ए टू, उसका यूज़ करके फिर से डी का वैल्यू फाइंड करने की जरूरत नहीं है. सो डी का वैल्यू हमें मिल गया है थ्री. सो आई विल राइट, वी नो एन इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी. सो एन क्या है लास्ट टर्म, 49 इक्वल टू ए का वैल्यू है माइनस इलेवन, प्लस एन का वैल्यू हमें फाइंड करना है, डी का वैल्यू है थ्री. सो देयरफॉर व्हाट वी विल गेट इन द नेक्स्ट पार्ट, 49 इक्वल टू माइनस इलेवन प्लस. सो इस थ्री से हमें मल्टीप्लाई करना है पूरे ब्रैकेट को. सो वी विल गेट 3n माइनस 3. देयरफॉर सो व्हाट वी विल डू इन द नेक्स्ट स्टेप इज, ये जो नंबर्स है माइनस इलेवन एंड माइनस थ्री, तो उनका एडिशन कर देंगे हम. सो 49 इक्वल टू माइनस इलेवन माइनस थ्री मीन्स माइनस 14 प्लस 3n. सो देयरफॉर 49 प्लस 14, माइनस 14 को शिफ्ट किया लेफ्ट साइड पे. सो हमें यहाँ पे मिल गया 49 प्लस 14 इक्वल टू 3n. सो इफ यू विल एड दीज टू नंबर्स यू विल गेट इट एज 63 इक्वल टू 3n. वी हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ n, दैट इज 3n इक्वल टू 63. सो देयरफॉर 3 को शिफ्ट किया राइट साइड पे. सो n विल बी इक्वल टू 63 अपॉन 3, देयरफॉर n इक्वल टू 21. सो ये जो 49 नंबर है उसका पोजीशन है 21. तो टोटल 21 टर्म्स आर प्रेजेंट इन द गिवन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन एंड फोर टर्म फ्रॉम द 8. सो अगर आपने नंबर्स लिख लिए 1 to 21, सो अगर आपने लेफ्ट साइड पे अगर आपने काउंट किया 21, देन 21 इज द फर्स्ट नंबर, 22 इज द सेकेंड, सॉरी 20 इज द सेकेंड, देन 19 एंड 18. सो 18 पोजिशन पे जो टर्म होगा वो फोर्थ टर्म फ्रॉम द एंड होगा. सो हमें क्या करना है, द टर्म विच इज प्रेजेंट एट 18 पोजिशन, दैट वी हैव टू फाइंड. ओके सो आई विल राइट इन द नेक्स्ट पार्ट. सो हमें लास्ट वाला जो टर्म है 49, उसका पोजिशन हमें पता चल गया है, दैट इज 21. सो इट इज द 21st टर्म ऑफ दैट अरिथमेटिक प्रोग्रेशन. सो 18 टर्म जो है हमें यहाँ पे फाइंड करना है. सो n इक्वल टू 21, देयरफॉर द टर्म और द फोर्थ टर्म फ्रॉम द एंड इज द 18th टर्म. 18th टर्म ऑफ given AP. So therefore A18 will be equal to, so A plus, so सबसे पहले मैं formula लिखती हूँ, AN equal to A plus N minus 1 into D becomes for, so I will write therefore for n equal to 18, so a18 equal to, so a का वैल्यू है माइनस इलेवन प्लस 18 माइनस 1 इंटू डी. डी का वैल्यू हमने पहले ही फाइंड किया है, दैट इज 3. सो देयरफॉर a18 इक्वल टू माइनस इलेवन प्लस 17 इंटू 3. सो व्हाट वी विल गेट, सो माइनस इलेवन प्लस 54, वेट 51. सो यहाँ पे मिल गया है हमें 51. सो a18 का वैल्यू हमें मिल गया है 51 माइनस 11. सो जस्ट हमें क्या करना है, दो नंबर्स का एडिशन करना है. सो आफ्टर एडिंग दीज टू नंबर्स वी विल गेट द टर्म विच इज प्रेजेंट एट 18th पोजिशन, दैट इज द फोर्थ टर्म फ्रॉम द एंड ऑफ द एन एपी. सो देयरफॉर a18 इक्वल टू हमें मिलता है सब्ट्रैक्शन 40. सो देयरफॉर द फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म फ्रॉम द एंड ऑफ एन एपी इज 40.
So in this way, we also solved this sixth question. Now we will go to the next question. ये और वाला क्वेश्चन है. सो आई एम जस्ट चेकिंग हाउ मेनी स्टूडेंट्स हैव जॉइन. ओके, सो इन दिस क्वेश्चन हमें दिया है द मीन ऑफ 15 नंबर्स इज 25. ईच नंबर इज मल्टीप्लाइड बाय 4. मीन ऑफ द न्यू नंबर्स इज. तो सबसे पहले हमें फर्स्ट जो कोई 15 नंबर्स है उनका मीन हमें फॉर्मूला से फॉर्मूला यूज करके हमें लिखना है. बस उन्होंने आंसर दिया है मीन इज 25. एंड इफ यू विल मल्टीप्लाई ईच नंबर बाय 4 देन व्हाट विल बी द मीन. सो दैट वी हैव टू फाइंड. सो आई विल फर्स्ट टेक 15 नंबर्स. सो यू कैन यूज एनी वेरिएबल एक्स वाई जेड. सो आई विल यूज एक्स. सो आई विल राइट दोज 15 नंबर्स आर एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री अप टू एक्स 15. सो आई विल राइट लेट और आई विल राइट कंसिडर द नंबर्स. As x1, x2 up to x15. Given क्या दिया है? Mean दिया है. Therefore, mean equal to x1 plus x2 plus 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 up to x15 upon 15. Therefore, 25 will be equal to x1 plus x2 plus up to x15. 15 upon 15. Since mean equal to 25, which is given. Okay, so what we will get in the next step? Therefore, 25 into 15 equal to x1 plus x2 plus plus up to x 15. सो जो कोई 15 नंबर्स है उनका जो प्रोडक्ट है और उनका सबका जो एडिशन है हमें मिल गया है यहाँ पे 25 इंटू 15. सो जो मीन दिया है 25 उसका यूज करके हमने क्या किया, जो 15 नंबर्स उन्होंने दिए हैं तो उनका एडिशन, सब नंबर्स का एडिशन हमें मिल गया है 25 इंटू 15. या आप प्रोडक्ट करके भी देख सकते हो, यू विल गेट दैट नंबर एज 375. बट फर्दर कैलकुलेशन के लिए मैं प्रोडक्ट अभी नहीं कर रही हूँ क्योंकि आगे सेम नंबर यूज करके हमें क्या करना है, फाइनल आंसर फाइंड करना है. तो उसके लिए ये ईजी जाएगा अगर हमने ऐसे ही रखा ये प्रोडक्ट. सो आई विल राइट. रिद्धि हैज ऑल्सो जॉइन दिस सेशन. हेलो रिद्धि सिद्धि, थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर जॉइनिंग दिस सेशन एंड गुड इवनिंग बोथ ऑफ यू. सो इफ ईच नंबर इज मल्टीप्लाइड बाय 4, सो आई विल राइट देयर 4. इफ फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल गिव नंबर 1 टू दिस पार्ट and I will write if each number is multiplied by 4 we get 4x1 then 4x2 then 4x3 and so on 4x15. 15 denotes the position of the number. Okay? So, here my numbers mil gaye. So, ab mean kya hoga? So, therefore, mean of about numbers can be written as or can be calculated as mean equal to 4x1 plus 4x2 plus plus up to 4x15 upon 15. So 15 numbers ही है, बस हर एक number को हमें क्या करना है, 4 से multiply करना है. सबसे पहले वाला mean जो है, मतलब जो original numbers हमारे पास है 15 numbers, उनका mean हमारे पास है 25. और अब हमने क्या किया है, हर एक नंबर को 4 से मल्टीप्लाई किया है. सो हमें मिल गया है ये फॉर्मूला और ये मिल गया है हमें एक स्टेप. सो नाउ व्हाट वी विल डू, सो देयरफॉर मीन विल बी इक्वल टू. सो नाउ व्हाट वी कैन डू इन द न्यूमरेटर, देखो न्यूमरेटर में हर एक नंबर को 4 से मल्टीप्लाई किया है.
तो हर एक नंबर में फोर प्रेजेंट है और सब नंबर्स का हमें एडिशन करना है, तो सब में फोर कॉमन है, फोर नंबर कॉमन है, तो हम क्या कर सकते हैं उसको बाहर ले सकते हैं, और ब्रैकेट में हम क्या कर सकते हैं, जो कोई नंबर्स प्रेजेंट है तो उन सबका एडिशन हम लिख सकते हैं. सो आई विल राइट द सेम स्टेप इन द फॉर्म ऑफ फोर इंटू ब्रैकेट एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस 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 एक्स फिफ्टीन होल डिवाइडेड बाय 15. देयरफॉर मीन इक्वल टू, सो नाउ हाउ वी विल फाइंड द मीन. सो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन वी कैन सब्सटीट्यूट वैल्यू ऑफ एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस प्लस अप टू एक्स 15. सो दैट वैल्यू इज नथिंग बट 25 इंटू 15. सो मैंने कहा था कि आप उसको सॉल्व मत करो, मतलब प्रोडक्ट मत करो, क्योंकि अभी ये देखो अब हमें ईजी हो जाएगा ये कैसे लिखना है, अपॉन 15. सो ये 15 कैंसिल हो गया. सो यहाँ पे मैं लिखूंगी फ्रॉम 1. ओके, सो देयरफॉर व्हाट वी विल गेट इन द नेक्स्ट पार्ट, देयरफॉर मीन विल बी इक्वल टू, सो हमें बस प्रोडक्ट करना है अभी 4 इंटू 25 दैट इज 100. सो मीन ऑफ द नंबर्स इफ यू विल मल्टीप्लाई द गिवन ईच नंबर बाय 4, सो जो कोई 15 नंबर्स है उनका मीन हमें मिल गया है 100. सो द फाइनल आंसर इज देयरफॉर मीन ऑफ नंबर्स और मीन ऑफ given 15 numbers after multiplying by 4, I will write some part here on the right hand side. So multiplying by 4 to each number is 100. So our final answer is 100. So in this way we also solved this 6th question. Now we will go to the next question. So only 2 questions have remained, because hum first 8 questions hum solve karenge aaj. Next session mein hum remaining 8 questions solve karenge 1 mark ke jo hai. So dekho second last question kya hai. So the circumference of a circle is 22 cm. Calculate the area of its quadrant. Hame pata hai ki ek jo circle hota hai usko hum 4 equal parts mein divide kar sakte. आपको पता है जब भी आप एक पिज़्ज़ा लेते हो सर्कुलर शेप में, तो विद हेल्प ऑफ पिज़्ज़ा कटर, यहाँ पे मेरे पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है, सो जस्ट मैं रफली ये सर्कल जो है वो निकाल रही हूँ यहाँ पे. सो वी कैन डिवाइड दैट इनटू 4 इक्वल पार्ट्स. सो हर एक पार्ट का जो यहाँ पे देखो, हर एक पार्ट का जो एरिया है वो सेम हो जाएगा, बिकॉज इफ़ इट इज़ अ सर्कल, सो ईच पार्ट विल बी कॉल्ड एज अ क्वाड्रेंट. जैसे हम एक्स वाई कॉर्डिनेट सिस्टम देखते हैं, तो हर एक एक्स वाई कॉर्डिनेट सिस्टम में हम क्या करते हैं, पूरे प्लेन को जब हम 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं विद हेल्प ऑफ एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस, सो ईच पार्ट इज कॉल्ड एज अ क्वाड्रेंट. इन द सेम वे एक सर्कल को अगर हमने 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, सो ईच पार्ट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ क्वाड्रेंट. तो उस क्वाड्रेंट का एरिया हमें निकालना है इफ सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल इज गिवन 22 सेंटीमीटर एंड सर्कमफेरेंस इज इन द सेंटीमीटर बिकॉज इट इज अ लेंथ. जब हम सर्कुलर अगर हमने एक थ्रेड ले लिया, उसका एक सर्कल फॉर्म किया, और सपोज थ्रेड से एक सर्कल पहले से फॉर्म हो गया है, तो हमने अगर बीच में उसको काटा और उसको स्ट्रेट किया, सो उसका लेंथ इज नथिंग बट अ सर्कमफेरेंस होगा ओरिजिनल सर्कल का. सो लेंथ इज इन द सेंटीमीटर एंड अगर हमने उसका एरिया कैलकुलेट किया, फिर से सर्कल फॉर्म किया एंड हर एक पार्ट का उसको 4 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद हर एक पार्ट का और पूरे सर्कल का भी अगर हमने एरिया फाइंड किया, सो दैट विल बी इन द सेंटीमीटर स्क्वायर. सो जो यूनिट दिया है उसके फॉर्म में ही हम क्या करेंगे, एरिया लिखेंगे. अगर मीटर में दिया है सर्कमफेरेंस, दैट इज अ लेंथ पूरे सर्कल का, जो आउटर साइड का जो लेंथ होता है, सो अगर मीटर में दिया है तो एरिया विल बी इन मीटर स्क्वायर. ओके, सो आपको ये सब चीज़ें पता है. सो हम क्या करेंगे, सो गिवन जो सर्कल का सर्कमफेरेंस है उसका हेल्प लेके हम क्या करेंगे, उसका क्वाड्रेंट का जो एरिया है वो फाइंड करेंगे. ओके, सो आई विल राइट हियर, लेट आर बी द रेडियस ऑफ गिवन सर्कल ऑल्सो दे हैव गिवन सर्कमफेरेंस, सर्कमफेरेंस इक्वल टू 22 सेंटीमीटर विच इज गिवन दैट इज 2 पाई आर इक्वल टू 22 सेंटीमीटर. हमें पता है सर्कमफेरेंस का फॉर्मूला क्या है, 2 पाई आर और पाई इंटू डी. ओके,
So I will just mention here reason, since C equal to 2 pi r, that is circumference of the circle. Okay, so with the help of this, हमें क्या करना है, पहले radius find करना है, radius का length क्या है, radius का measurement क्या है, वो find करना है, because you know, when we will use the formula to calculate area of the circle, we must have to know what is the radius. So radius पता है, then only we can find its area, because in the formula of area, we have to, the formula is pi r square, pi का value तो हम substitute कर सकते हैं, लेकिन r का value पता होना important है. So with the help of this, we will first find value of r, so therefore, r equal to, so pi को shift करेंगे right side पे, और initially I will just write here 2 into 22 by 7 into r equal to 22. अब क्या करेंगे, constant terms right side को shift करेंगे, so we will get r equal to 22 into 7 upon 22 into 2. So here 22, 22 cancel हो गया, so what you will get, 7 by 2 is the radius of given circle. So I will give here number 1. So इस radius का use करके हम क्या, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले area of the whole circle, पूरा जो circle है उसका area find करेंगे, and quadrant का area find करने के लिए आपको पता है कि just 4 से divide करना है, because each quadrant of the circle has same area. So therefore area of the circle or area of the given circle can be calculated as pi r, or can be calculated as area equal to pi r square, or just you, we will write, I will rub that part, थोड़ा बहुत confusion नहीं होना चाहिए, और बस हमें, therefore area of the circle, area of the given circle equal to pi r square. So therefore area A equal to pi, pi का वैल्यू हमें पता है 22 by 7 into r का वैल्यू क्या है, 7 by 2 जो हमने पहले ही फाइंड किया है. So I will write value of r 7 by 2 bracket square. सब क्या होगा, 22 upon 7. एरिया के लिए मैंने बस A लिखा है. I hope all of you can understand that part. So into 7 into 7 upon 4. बस मैंने 7 को 7 into 7 लिख लिया, 2 का स्क्वायर मैंने लिख लिया है 4. So ये 7 कैंसिल हो जाएगा इस एक 7 से. So what we will get, 22 into 7 upon 4, that is equal to, हमें इसका प्रोडक्ट करना है, so हमें मिल जाएगा 154 upon 4 cm square. So ये मिल गया हमें एरिया ऑफ द सर्कल, जो उन्होंने सर्कमफेरेंस दिया था उसके लिए पूरे सर्कल का एरिया हमने फाइंड किया. अब क्वाड्रेंट का एरिया हमें फाइंड करना है. हाउ वी विल फाइंड एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, सो जस्ट लास्ट स्टेप रह गया इस आंसर का. सो लेट्स सी हाउ टू फाइंड. सो आई विल राइट देयर फोर द एरिया ऑफ द एरिया ऑफ द क्वाड्रेंट ऑफ द गिवन सर्कल will be A upon 4, that is equal to 154 upon 4 whole divided by 4. So I will write here from 2. अब क्या कर सकते हैं आप, इस 4 को यहाँ पे shift कर सकते हैं, 154 upon क्या मिल जाएगा हमें यहाँ पे 16. So बस आपको क्या करना है, अब एक number find करना है कि जो इन दोनों numbers को divide कर सके. So I will just 4 से डिवाइड कर सकते हैं क्या, हम देखते हैं. ओके, सो सबसे पहले 2 से डिवाइड करके देखते हैं, हमें मिल जाएगा यहाँ पे 8, हमें मिल जाएगा यहाँ पे 77. ओके, इतना आंसर काफ़ी है. सो 77 अपॉन 8 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो जो क्वाड्रेंट है इसके आगे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, आपको डेसिमल पॉइंट में आंसर मिल जाएगा, लेकिन इतना आंसर काफ़ी है. ओके, सो जस्ट फाइनल आंसर लिख लेते हैं हम. आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड दिस आंसर वेरी वेल. इफ देर विल बी एनी क्वेरी और एनी डाउट, यू कैन डेफिनेटली आस्क मी, एंड आई विल डेफिनेटली ट्राई टू सॉल्व ऑल योर क्वेरीज, ऑल योर डाउट्स. ओके, सो जस्ट फाइनल आंसर यहाँ पे मेंशन करते हैं. आंसर, द एरिया ऑफ द
quadrant of the given circle is 77/8 cm². So this is what the final answer. Now we will go to the last question of this today's session. Remaining questions we will solve in the next session. Okay, so देखो ये जो है probability से related question दिया है, question number 8. A card is drawn at random from a well shuffled pack of 52 playing cards. Find the probability of getting neither a red card nor a queen. तो हमें पता है कि total 52 number of cards रहते हैं एक deck में, मतलब एक pack जो होता है cards का उसमें. तो हमें क्या करना है कि ऐसी probability find करनी है, अगर हमने कौन सा भी एक कार्ड रैंडमली सिलेक्ट किया उस 52 कार्ड्स में से, तो हमें वो कार्ड कैसा चाहिए, वो रेड भी नहीं रहना चाहिए और वो क्वीन भी नहीं रहना चाहिए. तो आपको पता है कि टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स कितने हैं, तो हाफ नंबर ऑफ कार्ड्स विल बी ऑफ रेड कलर एंड हाफ नंबर ऑफ कार्ड्स विल बी ऑफ ब्लैक कलर. और कितने नंबर ऑफ क्वींस होते हैं, तो 4 नंबर ऑफ क्वींस आर प्रेजेंट इन एवरी पैक ऑफ कार्ड्स. ओके, सो उसका यूज करके हमें जो है वो प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है. सो लेट्स स्टार्ट फॉर द आंसर. सो आई विल राइट हियर. We know total number of cards equal to 52. So 52 number of cards होते हैं in a deck, मतलब एक pack में 52 cards. The number of red colored cards इक्वल टू 26 कार्ड्स. सो पूरा जो सेट होता है 52 कार्ड्स का, तो उसमें 26 रेड कार्ड्स एंड 26 ब्लैक कार्ड्स. अब हमें चाहिए कि ये जब हमने पूरे 26 रेड कार्ड अगर हमने बाजू में रख दिए निकाल के और उसको सेपरेट कर दिया पूरे सेट से, तो उनमें दो क्वींस जो होते हैं वो रेड कलर के वो भी चले जाएंगे. ओके, बिकॉज देर आर टोटल 4 क्वींस क्वीन कार्ड्स प्रेजेंट इन द सेट और इन अ 52 कार्ड्स में जो पूरे सेट में रहते, तो 2 रेड कलर्ड क्वींस एंड 2 ब्लैक कलर्ड क्वींस. तो हमें क्या चाहिए, क्वीन नहीं आनी चाहिए जब हम कौन सा भी रैंडमली कार्ड जो है वो सिलेक्ट कर दें. ओके, सो सी व्हाट वी विल राइट इन द नेक्स्ट पार्ट. टोटल नंबर ऑफ क्वींस इन अ डेक इक्वल टू 4. टोटल 4 होते हैं और उसमें से पहले दो हमने क्या किए, 26 जो रेड कार्ड्स निकाले उसमें हमने मिला दिए. ओके, सो देयर फोर द नंबर ऑफ कार्ड्स विच आर नाइदर रेड नॉर ए क्वीन इक्वल टू, सो कितने हो जाएंगे, 26 + 2. मीन्स इसमें से पहले दो जो है वो हमने पहले ही इसमें ऐड कर दिए, दो क्वींस. ओके, सो अब हमें क्या करना है, अब हमें ये जो 28 नंबर ऑफ कार्ड्स है वो सब्ट्रैक्ट करने हैं 52 कार्ड से एंड देन प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है. सो आई विल रफ सम पार्ट. सो 26 + 2 हमें मिल गया यहाँ पे 28. सो देयर फोर सॉरी द नंबर ऑफ कार्ड्स विच आर सॉरी नाइदर रेड नहीं विच आर आइदर रेड सॉरी विच आर आइदर रेड और क्वीन आर 28. सो इनको सब्ट्रैक्ट करके अब हमें मिल जाएंगे नाइदर रेड और नॉर अ क्वीन. सो द नंबर ऑफ कार्ड्स which are neither red nor a queen equal to 52 - 28, so that is हमें मिल गया 24. so 24 number of cards ऐसे रहेंगे कि वो red भी नहीं रहेंगे और उसमें queen भी नहीं रहेगा. so all those cards will be of black color और उसमें queen भी
नहीं रहेगी. सो हम क्या करने हैं, अब हम फाइंड करेंगे प्रोबेबिलिटी कि अगर हमने इस कार्ड से कौन सा भी कार्ड सिलेक्ट कर दिया तो उसका प्रोबेबिलिटी क्या हो सकता है. सो देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नेदर अ रेड कार्ड चार नाइदर रेड नॉर क्वीन. ओके सो हमें मिल जाएगा यहाँ पे फेवरेबल आउटकम्स अपॉन टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स. तो फेवरेबल आउटकम्स हम लिखेंगे यहाँ पे इट इज 24 अपॉन 52. नाउ वी हैव टू फाइंड द नंबर विच कैन डिवाइड बोथ द नंबर्स. सो आई थिंक 4 कैन डिवाइड. सो 4 इंटू 6 इज 24. देन 4 इंटू 13 इज 52. So probability is 6 upon 13. So therefore, final answer probability is 6 upon 13. So in this way also solved this last question. ये हमारा आज के session का last question था. So in this way we have solved first 8 questions of 1 mark. Okay. सो यहाँ पे आज के सेशन में यही रुकते हैं. अगर आपको ये मेरा सेशन आपके पढ़ाई में हेल्पफुल लगता है, यूज़फुल लगता है, तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए. आपके कोई सजेशंस है, कोई डाउट्स है, क्वेरीज है, तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो. ओके, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि जो कोई नया वीडियो आपके स्टडी से रिलेटेड इस चैनल पर अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाएगा. एंड अच्छे से पढ़ाई करो एंड आपके डाउट्स भी आप मुझे पूछ सकते हो. सो नेक्स्ट सेशन में डेफिनेटली ट्राई करूंगी कि आपके सभी डाउट्स एंड क्वेरीज जो है मैं सॉल्व कर सकूँ. तो बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, खुद का ख्याल रखो. तब तक बाय बाय एंड टेक केयर.